क्या महाराष्ट्र में मास रेजिग्नेशन होने की संभावना है, यानी सामूहिक त्यागपत्र? हाँ बिल्कुल, हालात ऐसे नजर आ रहे हैं। अभी क्या होता है ये समय बताएगा, लेकिन बिल्कुल हालात ऐसे नजर आ रहे हैं कि वहाँ सामूहिक त्यागपत्र होने की उम्मीद पूरी तरह से मतलब प्लानिंग पूरी तरह से की जा रही है। अब आप देख लीजिए, यानी आज 4 दिन हो गए हैं और वहाँ पर अब तक सीएम का फेस बीजेपी या एनडीए डिसाइड नहीं कर पाए हैं। क्या है इसके पीछे, क्या है कहानी इसकी? ये सच में कुछ तो भय है, कुछ तो डर है।